आज पापा ने एसी उठाकर फेंक दिया। अरे पापा एसी क्यों तोड़ रहे हो? अरे एक तो इतना बिल आता और ये ठंडा भी नहीं कर पाता। अरे पापा इसके फिल्टर में देखो कितनी धूल जमी है, ठंडा कैसे करेगा? एसी खोलकर ये फिल्टर्स निकल जाते हैं और इन्हें पानी से धो सकते हैं पापा। एयर फ्लो अच्छा होने से एसी मस्त ठंडा करेगा। और साथ ही ये आउटडोर यूनिट पे देखो कितनी धूल जमी है, इसे भी क्लीन करना जरूरी है। और ऐसा शेड भी लगा रहना चाहिए वरना ये गर्मी से फट भी सकता है। बेटा पर ये हॉल का एसी तो अभी भी ठंडा नहीं कर रहा है। अरे पापा ये बस 1 टन का एसी है और अपने हॉल का साइज देखो कितना बड़ा है। इस फॉर्मूला में हॉल का साइज डालकर हम एसी का टन कैलकुलेट कर सकते हैं। और हाई एफिशिएंसी के लिए एसी को 24 डिग्रीज पे रख के उसके साथ हमेशा फैन यूज करना चाहिए। अब एसी तो ठंडा हो गया। पर आप हमारी सब्सक्राइब बटन को दबा के गर्म कर